أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اب میں میری فہرست کی ایک آخری مقرر میرے دوستو قاری سرار صاحب جب نعت نبی گنگنا رہے تھے تو زبان حال یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے لگی ہیں ماتھا ہے کہ وحدت کے تجلی کا ہے ورق عارض ہے کہ والفجر کے آیت کے امی ہیں گیسو ہے کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے ابرو ہے کہ قوسین شب قدر کھلے ہیں گردن ہے کہ بر فرق زمین اوج سوریا لب صورت یاقوت شعاعوں میں تلے ہیں میرے محترم بزرگوں اور دوستو اب میں آپ کے سامنے جناب قاری مسلم ایاز صاحب مظاہری ناظم مدرسہ دار الفلاح مخدوم پور میں حضرت والا سے بڑے ادب کے ساتھ گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور مواعظ حسنہ سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں جناب الحاج قاری مسلم ایاز صاحب مظاہری الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم صدق الله ومولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضه على كل مسلم او كما قال عليه الصلاه والسلام سامعین حاضرین موجودین ناظرین بزرگان دین معزز علماء کرام دانشوران قوم ملت عشاء کے بعد سے یہ جلسہ چل رہا ہے اور اب اپنی منزل پر پہنچنے والا ہے اور قریب دعا بھی ہونے والی ہے میرے بھائی بزرگ اور دوستو ابھی ہم آپ نے جو سماعت کیا کہ ہمارے اندر اتنی خامیاں ہیں برائیاں ہیں سب کچھ ہے لیکن یہ ساری خامیاں برائیاں کیسے ختم ہوگی ان سب کو ختم کرنا ہمارے اختیار میں ہے اور ہم آپ چاہتے ہیں کہ ساری گندگیاں ہمارے اجسام سے نکل جائے اور ہمارے اجسام اور ہمارے ابدان کے اندر روحانیت آ جائے چاہتے یا نہیں ارے بھائی چاہتے یا نہیں تاریکیاں چھٹ جائے جہالت ختم ہو جائے تو وہ سب کیسے آئے گی علماء کرام نے ساری باتیں بتلا دی مدرسہ عربیہ اسلامیہ کاکو جس میں بھی جلسہ ہو رہا ہے اور چند بچوں نے ماشاءاللہ حفظ مکمل کیا 13-14 بچے اور ان کے سر پر دستار فضیلت باندھی گئی اللہ جل شانہ ان سب کو قبول فرمائے بول دیجئے آمین یہ مدرسہ
जिसमें हम आप जिस निस्बत से बैठे हुए हैं या पूरी दुनिया के अंदर जहां जहां भी मदारिस हैं और मकातिब हैं, ये रीढ़ की हड्डी की तरह है। इंसान के जिस्म में अगर रीढ़ की हड्डी नहीं हो तो इंसान खड़ा हो पाएगा, चल पाएगा? अरे बोलिए ना भाई, अगर रीढ़ की हड्डी मौजूद हो तो इंसान चल पाएगा? इसी तरीके से समाज में, माशरे में, माहौल में अगर मदरसा ना हो, दीन की तालीम ना हो, तो माशरा सही नहीं हो सकता है और लोग सही नहीं बन सकते हैं। जिस खालिक और मालिक ने हमको और आपको बनाया, उस खालिक और मालिक ने इंसानों की हिदायत के लिए हर जमाने में अंबिया को मबूस फरमाया और बुराइयां जब शबाब पर थी उस वक्त आका मौला मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया। उस वक्त कौन ऐसी बुराइयां थी जो मौजूद नहीं थी? लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने क्या हुक्म दिया? सबसे पहले नंबर पर जो हुक्म दिया, पढ़ने का हुक्म दिया, इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक। कहे नबी जी, आप ऐलान कर दीजिए, लोगों को कह दीजिए कि पढ़ो। तो क्या पढ़ो, क्या पढ़ो, क्या पढ़ा जाए? कहा कि उस इल्म को पढ़ो, उस खालिक को पढ़ो, उस जात को पढ़ो जिसने तुम्हें बनाया है, जिसने तुम्हें सवारा है, जिसने तुमको पैदा किया है, उसके नाम से पढ़ो। जब उसके नाम से पढ़ोगे और उसका नाम लेना सीख जाओगे तो सारी खामियां बुराइयां दूर हो जाएंगी। जैसे जैसे लोग पढ़ते गए वैसे वैसे माहौल और माशरे से गंदगियां दूर होते गई। आका मौला मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना सज गया, धज गया और सारी बुराइयां मिट गई और वो माहौल और माशरा हम तक पहुंच गया। लेकिन कैसे पहुंचा? ये वैसे ही पहुंचा, जब इकरा नाजिल हुआ तो हमें सबसे पहले पढ़ने का हुक्म है। और पढ़ाई कहाँ होती है? कहाँ? इन मदारिस के अंदर पढ़ाई होती है। वो कौन सी पढ़ाई है? ये वो पढ़ाई जिससे इंसान के अंदर इंसानियत आती है, इंसान से हैवानियत निकल जाती है, इंसान को जीना आता है, इंसान को चलना आता है, जिसे खाना आता है, पीना आता है, सोना आता है, जागना आता है, जिंदगी गुजारना आता है। ये वो तालीम है। उस तालीम को जब हासिल करेंगे, उस इल्म को हासिल करेंगे जो अल्लाह ने नाजिल किया है, मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, वो है इल्म दीन। कहा दीन के इल्म दो तरह के हैं। बाजे इल्म वो है जो हर इंसान को सीखना जरूरी है, हर एक को फर्ज है। इल्म के किस्म वो है जो हर एक को सीखना फर्ज है, फर्ज ऐन है, फर्ज किफाया नहीं। और एक इल्म का वो हिस्सा है जो सबके लिए सीखना फर्ज ऐन नहीं है बल्कि फर्ज किफाया है। यूं समझ लीजिए कि हर आदमी को हाफिज, कारी, आलिम, मुफ्ती, मुबल्लिग, मुफस्सिर, कुरान बनना फर्ज नहीं है, लेकिन हर आदमी को, हर ईमान वाले को दीन का सही तालीम, दीन के बेसिक तालीम के फराइज, वाजिबात, पाकी नपाकी, हलाल हराम, ये इतना जान सके, पहचान सके, इतना इल्म हासिल करना फर्ज ऐन सभी को है। तो फर्ज ऐन का इल्म जो है ये कहाँ हासिल किया जाता है? ये मकातिब में, छोटे छोटे मदारिस के अंदर। अगर ये मदारिस और ये मकातिब बाकी रहेंगे और इसको हम जिंदा रखेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व ताला यहाँ से बच्चे पढ़ करके जो निकलेंगे तो इनका ताल्लुक फिर वहां पहुंच जाएगा
गार हिरा पहुंच जाएगा, असाबे सुफा से जुड़ जाएगा और फिर ये जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह के बारगाह में हाजिर हो जाएंगे, फिर ये कुरान अल्लाह की जबान से सुनने वाले बन जाएंगे। मकातिब का वजूद लाजिम और जरूरी है। आज इस मजलिस के अंदर और इस इजलास के अंदर हम और आप सब के सब अज़्म कर लें कि हम अपने बाल बच्चे को जो छोटे छोटे मदारिस हैं या छोटे छोटे मकातिब हैं, जहाँ मकातिब नहीं है वहाँ मकातिब कायम करके बाल बच्चों को वहाँ से जोड़ेंगे और उनको इल्म दिलाएंगे, उनके अंदर रोशनी लाएंगे। इसलिए के बड़ों ने कहा है और ये मिसाल जबान सद है कि बच्चा माँ बाप का टूर हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन अक्ल और इल्म को टूर नहीं हो। ليس الجمال قد مات والده بل اليتيم يتيم العلم ولا دبي کہ یتیم وہ نہیں ہے جس کے ماں باپ مر جائیں، یتیم اصل وہ ہے جو علم سے محروم ہو اور ادب سے محروم ہو۔ آج ارتداد کا دور چل رہا ہے اور بہت کوشش ہو رہی ہے کہ کسی طریقے سے جو پاک صاف لوگ ہیں इनके अंदर भी गंदगियां भर जाए कुफर के शिर्क की और इनकी भी नस्लें खत्म हो जाए। लेकिन अगर इन नस्ल को ईमानी बाकी रखना है तो मकातिब को कायम रखना है और मकातिब को जिंदा रखना है और उस मकातिब को जिंदा रखने में कमाई का अच्छा खासा हिस्सा लग जाए तो भी कम है, वो इंसान तो खुश नसीब खुश किस्मत है जिसका अच्छा खासा हिस्सा कमाई का मकातिब और मदारिस में लग जा रहा है। वरना आमदनी के दो तरह की बात है, एक है माश और एक है माद। दुनिया के तालीम का मकसद सिर्फ माश है जिसका ताल्लुक पेट से है, जिसका ताल्लुक पेट से है, और दीन का तालीम का मकसद माद है जिसका ताल्लुक आखिरत से है, अल्लाह की रजा से है। तो हमें माश भी चाहिए और माद भी चाहिए। बच्चा जब माँ के पेट के अंदर होता है उसी वक्त में अल्लाह तबारक व तआला लिखवा देते हैं कि ये बच्चे के मुकद्दर में रिस्क कितना होगा और ये कब मरेगा, ये तो तय उसी वक्त हो जाता है। तो फिर हम और आप उसकी इतनी फिक्र करते हैं जिसकी फिक्र नहीं करनी चाहिए। असल फिक्र तो हमें माद की करनी चाहिए, आखिरत की और अल्लाह की रजा की, कि कैसे माहौल सही हो जाए, मुआशरा दुरुस्त हो जाए। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, या आपके हाथ के अंदर जो घड़ी है या मोबाइल है इसकी फैक्ट्री है या नहीं, कल और कारखाने हैं है या नहीं, ये माइक जो यहाँ पे है जो लगा हुआ है इसकी भी फैक्ट्री और कल और कारखाने हैं है या नहीं, कल कारखाने में चीजें तैयार होती हैं, लोग उसे इस्तेमाल करते हैं तो अच्छा इंसान मुल्क की जरूरत है, तो अच्छा इंसान बनने का कल कारखाना कहाँ है, अच्छा इंसान बनने का कल और कारखाना और फैक्ट्री कहाँ है, कहा कहीं नहीं। अगर है और सिर्फ है तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इल्म दिया, जो तालीम दिया, जो अल्लाह ने कुरान दिया, वो है जो इसे मदरसा कहा जाता है, जिसे मकतब कहा जाता है, ये वो कल कारखाना है जहाँ इंसानों को इंसान बनना सिखाया जाता है, हैवानियत निकाल दी जाती है, जहाँ शुजात, जहाँ अदालत, जहाँ इंसाफ, जहाँ रहम और जहाँ सब कुछ अच्छाइयां सिखाई जाती है, ये मदारिस। अच्छे इंसान की जरूरत हर जगह है, वरना यही होगा कि बाल बच्चे को तो आपने नोट कमाने का मशीन बना दिया, लेकिन बाप का जब इंतकाल हुआ तो बेटा की तौफीक तक के नहीं हुई कि बाप का कंधा भी दे सके या उसके जनाजा की नमाज पढ़ा सके, जनाजे की नमाज पढ़ा सके, या अगर पढ़ भी रहा है इमाम की इख्तिदा में तो कोई दुआ भी पढ़ सके, सुभानक अल्लाहुम्मा पढ़ना भी नहीं। एक बाप के चार बेटे और चारों को डॉक्टर इंजीनियर प्रोफेसर सब बनाया, सब बाहर मुल्क में रहने वाले। बाप बीमार पड़ गया, मोहल्ले टोले के लोगों ने खबर किया कि तुम्हारे वालिद बीमार है, आ जाओ आ जाओ, अभी फुर्सत नहीं, अभी फुर्सत नहीं। बहरहाल
आखिर जब उम्र है, अब रूह निकलने वाली है, उस वक्त वो बेटे चले और घर पहुंचते हैं तो मालूम हुआ कि अब्बा का इंतकाल हो गया, जनाजा घर में पड़ा हुआ है। गुसल दे चुके महल्ले टोले के लोग, कफन पहुंचा चुके महल्ले टोले के लोग, अब जनाजा उठाने की बारी है तो उठा करके ले चलो, उसके बाद जनाजा की नमाज अदा की जाएगी। तो महल्ले टोले के लोगों ने कहा कैसा है कि आप लोग चार बेटे हैं, चारों पाया आप लोग पकड़ लीजिए, पहले आप लोग उठाइए, आपका हक बनता है, आप ना रहते तो हम लोग तो तजहीद तदफीन कर ही देते। तो अब चारों भाइयों ने मशवरा किया कि अब्बा हुजूर ने तो कुछ हम लोग को सिखाया नहीं, सिर्फ पेट वाला इल्म पढ़ाया जिससे पेट भरे, और पेट जब ज्यादा भरता है, फुल हो जाता है तो मैदा खराब होता है और गंदगियां होती है, पूरा जिस्म सड़ जाता है और पूरा जिस्म गलने लगता है और पूरा जिस्म बर्बाद हो जाता है, सोचने समझने का शोर भी खत्म हो जाता है। बहरहाल तो बाचारों ने मशवरा किया कि कैसे उठाया जाए, कभी तो उठाए नहीं है, जनाजा कभी कंधे पे रखे नहीं है, तो मशवरे से तय हुआ कि पहले बड़े ने कहा कि देखो पहले वन बोला जाएगा, फिर टू बोला जाएगा, फिर थ्री, फिर फोर, चुनाच इसी अंदाज से बड़े भाई ने कहा वन, दूसरे ने कहा टू, तीसरे ने कहा थ्री और चौथे ने कहा फोर। अब जनाजा उठा कर लेकर के जा रहे हैं। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, उस बाप के ऊपर क्या गुजरा होगा जिसने अपनी सारी कमाई और सारी मेहनत करके बच्चे को डॉक्टर इंजीनियर और बैरूनी मुल्क में रुपए कमाने के लिए भेज दिया, लेकिन बाप का जनाजा जब उठा रहे हैं उसके बच्चे तो वन टू थ्री कह करके उठा रहे हैं। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, यही तालीम है। इस तालीम में अंधेरा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम दिया है उसके अंदर रोशनी, रोशनी आ जाएगी तो तारीख ऑटोमेटिक छप जाएगी। इसलिए बुनियादी तालीम, बेसिक तालीम, ये फर्ज ऐन है। आका मौला मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सबका दीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा पहुंचे, वहां इस्लामी माहौल और फिजा और समाज कायम हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सुनो, जो लोग इल्मदा हैं, पढ़ने वाले हैं, तो वो लोग ना पढ़ने वाले को पढ़ना सिखा दें, और सुनो जो लोग नहीं पढ़ने जानते हैं, ना पढ़ने वाले लोग पढ़ने वाले से सीख लें। कबीले अशरीन देहात में कबीला था मदीने के अंदर, जो कबीला पढ़ा लिखा था उनके अंदर बड़े बड़े उलमा थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इल्म हासिल करते थे, और बदवी लोग जो थे देहात के रहने वाले वो नाखानदा किस्म के लोग थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सुनो, अशरीन के अंदर ये खबर पहुंचा दो कि इनके पास इल्म है, कुरान की तालीम है, ये कुरान और दीन की तालीम, हदीस की तालीम, नाखानदा जो लोग हैं देहात के, बद्दू किस्म के जो लोग हैं उनको पढ़ा दे, और उनको भी ये पैगाम पहुंचा दो जो नाखानदा है, जाहिल है, वो भी पढ़ने वाले लोगों से इल्म हासिल कर ले। और सुनो, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो कबीले अशरीन के लोगों को आपने फरमाया मैं तुम्हें दुनिया ही में सजा दूंगा। कितने जबरदस्त ये जज रहे और तौबीख और डांट। इसलिए अपने बाल बच्चों को पढ़ाना जरूरी है। आप जब बच्चों को नहीं पढ़ाएंगे तो आपके बच्चों से बोग्स, आपके बच्चों से निफाक, आपके बच्चों से लड़ाई और झगड़े और कोफर और शिर्क, बेहयाइयां, बदतमीजियां कैसे खत्म होगी, अखलाक कैसे आएगा, किरदार कैसे आएगा। दुनिया के अंदर कोई स्कूल ऐसा है तो बता दे, दुनिया के अंदर कोई ऐसा कॉलेज है तो बता दे जहाँ ये सिखाया जाता हो कि पानी बैठ करके पीना ताकि तुम्हें सेहत का नुकसान ना हो, तुम्हारे जिस्म का नुकसान ना हो, इस्तिंजा तुम बैठ करके करना ताकि बदन तुम्हारा नापाक ना हो, कपड़ा तुम दाएं हाथ की तरफ से पहनना दाएं तरफ से ताकि सुन्नत पर अमल हो जाए, चलना तो तुम देख करके चलना, नजर को ज्यादा ऊंची ना करना और बहुत नीची भी ना करना कि किसी से टकरा जाओ, ऊपर ज्यादा ऊंची निगाह ना करना कि तुम्हारी निगाह जो है बिल्कुल बर्बाद हो जाए। क्या दुनिया के अंदर कोई ऐसी तालीम है, क्या दुनिया के अंदर कोई ऐसा स्कूल है, ऐसा कॉलेज है, दुनियावी तालीम में ऐसा है कि
माँ बाप को अगर तुम मोहब्बत की निगाह से देखोगे तो हज का सवाब मिल जाएगा। बाप जन्नत का दरवाजा है, माँ जन्नत, माँ के नीचे पाँव, माँ के पाँव के नीचे जन्नत, जन्नत है, यानी माँ की बात को मानने में जन्नत है। ऐसा है कहीं पे दुनिया की तालीम के अंदर? कहीं नहीं। कहीं इंसानियत सिखाई जाती है? इंसानियत वहां सिखाई जाती है जिसने इंसान को बनाया है और जिसने मदरसे को फाउंडेशन रखा है और बुनियाद रखा है। ये मदरसा तो इनाम में अल्लाह तबारक व तआला ने आदम को अता फरमाया, फिर वहां से मुंतकिल फरमा करके गारे हिरा में अता फरमाया, फिर गारे हिसार से मुंतकिल होकर के दारे अरकम में आया, फिर सुफा में आया, फिर इस तरीके से पूरे दुनिया के अंदर मदारिस और मकातिब के जाल बिछ गए। तो मदारिस के अंदर तालीम और बच्चों को दीनी तालीम दिलाना, बेसिक तालीम, जहाँ पाक और नापाक सिखाया जाता हो कि पाक कैसे होना है, नापाक आदमी कैसे होता है। ये फर्ज़ैन है सबके लिए। मैंने कहा कि सबको डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर बनना फर्ज नहीं है, लेकिन सबको दीनदार बनना फर्ज है। और दीनदार कहाँ बनेगा? जहाँ दीनदार बनने की फैक्ट्री है वही तो बनेगा। आज हम और आप इसमें इरादा कर ले कि इंशाअल्लाह हम भी दीन की तालीम हासिल करेंगे और अपने बाल बच्चों को भी दीन की तालीम हासिल कराएंगे। बोलिए इंशाअल्लाह। वरना ये कल बाल बच्चे आपके लिए बड़ा नुकसानदेह होंगे, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कु अनफुसकुम अहलीकुम नारा, अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाओ और अपने बाल बच्चों को, रिश्तेदारों को भी जहन्नम की आग से बचाओ। अगर दीन की तालीम नहीं दिया, ईमान नहीं सिखाया, तो आप भी जहन्नम में जाओगे, बाल बच्चे भी जहन्नम में जाएंगे। ये कैसी हमदर्दी है और ये कैसी रहमत और मोहब्बत है बेटे से, बेटियों से, बीवी से और औलाद से, रिश्तेदारों से, कि घर में खुली हुई नाफरमानी अल्लाह की हो रही है। मुअज्जिन हैया रसला पुकार रहा है और लोग कामयाबी बिस्तर में ढूंढ रहे हैं, कामयाबी कल कारखाने फैक्ट्री में ढूंढ रहे हैं। पूरी जिंदगी मस्जिद के मीनार से मुअज्जिन पुकार रहा है, हैया रसला, हैया अलफला, आओ कामयाबी नमाज के तरफ, आओ कामयाबी की तरफ, और लोग कहां कामयाबी ढूंढ रहे हैं। मेरे भाई बुजुर्गो और दोस्तों, ये मदारिस और ये मकातिब फैक्ट्री है। फैक्ट्री अगर फैक्ट्री में सामान तैयार ना हो, फैक्ट्री बंद कर दिया जाए, तो क्या आपको इमाम मिल जाएगा, मुआजिन मिल जाएगा, जनाजा की नमाज पढ़ाने वाला कोई मिलेगा, कुरान की तिलावत करने वाला कोई मिलेगा, तरावी पढ़ाने वाला कोई मिलेगा, कोई मसला बताने वाला मिलेगा? कोई नहीं मिलेगा। इससे पहले भी वक्त गुजर चुका है कि एक की जनाजा जब हो जाता तो 12-12 गांव लोग घूमते थे, कोई नमाज पढ़ाने वाला नहीं मिलता था। ये तो कासिम दारुल उलूम देवबंद हजरत मौला कासिम नानौती रहमतुल्लाह अलैह और हजरत हाफिज आबिद रहमतुल्लाह अलैह और उस वक्त उलमाए देवबंद के करम है और उनकी जो रहनुमाई है, उन्होंने मदारिस को इजाद किया, दारुल उलूम देवबंद को कायम रखा। आज उनका दरख्त तनावर हो गया और वो मदारिस पूरे आलम के अंदर फैल चुके हैं, जिसके हम और आप उसके फल नजर आ रहे हैं। ये बच्चे सब उसी के फल है, उसी मदरसे। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, इसलिए सोचो और समझो, और हम और आप इन मदारिस को अपने हाथों से कुल्हारा मार रहे हैं, मदारिस को भी ढा रहे हैं, मकातिब को भी ढा रहे हैं, और हमारा अमल ये बता रहा है, और हम अमल से ये कह रहे हैं, कर रहे हैं कि हमको इमाम की जरूरत नहीं, हमको मुअज्जिन की जरूरत नहीं, हमें तरावी की भी जरूरत नहीं, हमें 5 वक्त नमाज पढ़ने की भी जरूरत नहीं, हमें जनाजा पढ़ने की भी जरूरत नहीं, हमें पाक साफ रहने की भी जरूरत नहीं, हमें मिलजुल कर रहने की भी जरूरत नहीं, हमें प्यार मोहब्बत से रहने की जरूरत नहीं, हम इंसान को इंसान बन कर जिंदगी गुजारने की जरूरत नहीं, हम बंदर बन कर जिंदगी गुजारेंगे, हम शेर चीता सिफत बन करके जिंदगी गुजारेंगे, जालिम और खूनखार बन करके जिंदगी गुजारेंगे, बदन के ऊपर नजासत लगा करके जिंदगी गुजारेंगे। ये हमारा कैरेक्टर, ये हमारा अमल कह रहा है, कल अल्लाह के बार अल्लाह का बरगाह होगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाजिरी होगी, उस वक्त समझ में आ जाएगा। क्या जवाब दें?
आप कहेंगे कैसे? कहा इसलिए बता रहे हैं कैसे, जो आपका सबसे बड़ा मुशफिक है, जो आपका सबसे बड़ा रहबर है, जिसके पास आंख है, जिसके पास रास्ता खुला हुआ है, रहबरी करने की सलाहियत है, आप उसे रहबर बनाने के लिए तैयार नहीं, और रहबर बना दिया तो उसके खराजात को पूरे करने के लिए तैयार नहीं। अभी हमारे मौलाना साहब ने कहा ना कि तनख्वाह इमाम की कितनी है। आज एक साहब से बात हुई, हाफिज साहब से, आपने फला जगह छोड़ दिया। कहा हुजूर छोड़ दिया, आपने इत्तला नहीं किया कि क्या इत्तला करें, लोग ध्यान नहीं देते हैं कि कितनी तनख्वाह मिल रही थी। क्या 4,000 से बहाली हुई थी, इस साल 8,000 तक पहुंचे थे। उसमें एक साहब ने कहा कि एक ही मरतबा 1,000 इमाम साहब का बढ़ा दिया, 500 काफी था, जबकि हाल ही उसके घर में महीने में 4,00,000 रुपया आता है, 40,000 तो उसको पेंशन मिलती है और बच्चों के जरिए 4,00,000 रुपया घर में, और इमाम साहब की तनख्वाह 1,000 बढ़ा तो वो उसको परेशानी लाहक हो गई कि 1,000 बढ़ा दीजिए। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, तो ऐसे लोगों के अमल से और ऐसे लोगों की जबान से क्या जाहिर हो रहा है कि हमें इमाम की जरूरत नहीं है। तो सोचो और समझो, आप तनख्वाह भले कम दे, कम देंगे अल्लाह के गिरफ्तार में आएंगे। बाद लोग कहते हैं भाई तनख्वाह गांव से होता नहीं, हर गांव में पढ़े लिखे हैं, अल्लाह ने हर गांव में ऐसे लोगों को तैयार रखा है जो नोट छापने के मशीन हैं, जिनके यहाँ लाखों महीने में आता है। वो किया इमाम साहब को हदिया और नजराना के तौर पर, हफ्ते में महीने में 1,000 रुपए नहीं दे सकते हैं। अभी कव्वाली हो तो 5,000 उड़ाने के लिए तैयार है, नाच गाने हो तो हजारों हजार उड़ाने के लिए तैयार है, मोहम्मद रसूलुल्लाह से बगावत वाला काम हो नाच गाना तो 50,000 के उड़ाने के लिए तैयार है, आतिशबाजिया में लाखों रुपए उड़ाने के लिए तैयार है, और जबान के चटखरे और मजा लेने के लिए करोड़ों रुपए के तैयार है, खर्च कर रहे हैं। लेकिन जिनके पास आंख है, जिनके पीछे आप चल रहे हैं, जो आपके मुशफिक हैं, जो आपके रहबरी कर रहे हैं, जो आपके बाल बच्चे को जहन्नम से बचाने की फिकर कर रहे हैं, जन्नत में ले जाने की फिकर कर रहे हैं, जन्नतुल फिरदौस में दाखला कराने की फिकर कर रहे हैं, अल्लाह की मार्फत और ज़ियारत कराने की फिकर कर रहे हैं, उसकी आप फिकर नहीं कर रहे हैं। कर रहे हैं भाई, अरे बोलो ना, कल अल्लाह तबारक व तआला पूछेंगे। इसलिए मजलिस में जितने हैं वो सब अज़्म करें कि हर गांव में जितने लोग हैं, मस्जिद के इमाम का कम से कम 20,000 रुपया होता है, कम से कम, वरना पर डे 1,000 हो, वरना पर डे। एक राजमिस्त्री जो जाहिल है, ना खानदा है, जिसे पेशाब भी नहीं करना आता है, पाक ना पाक उसे कुछ पता नहीं, वो जो है 6 से 8 घंटा खटता है, और 1,000 रुपये उसे आप देते हैं और बड़ा खुशी खुशी देते हैं कि भाई माशाल्लाह मिस्त्री जी आपने बड़ा अच्छा काम किया। लीजिए, हमने सुना है कि मजदूर के जो है मजदूरी, उसके पसीना खुश्क होने से पहले दे दो, मजदूर की मजदूरी उसके पसीना खुश्क होने से पहले दे दो। मेरे बाज बुजुर्ग और दोस्त, ये याद है, लेकिन ये याद नहीं है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जो उलमा की जियारत किया उसने मेरी जियारत किया, जो उलमा के पास बैठा उसने मेरे पास बैठा, जो उलमा को सलाम किया उसने मुझको सलाम किया, जो उलमा की मदद किया उसने मेरी मदद किया, जिसने उलमा के साथ अच्छाई मामला, अच्छाई का मामला किया उसने मेरे साथ मामला किया, क्योंकि उलमा नाइबीन अंबिया है, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस हैं। इनको हम और आप इनकी कोई फिक्र नहीं करेंगे, तो फिक्र कौन करेगा? अगर इसी तरीके से महल्ले और टोले में इमाम साहब को 5,000-10,000 में ढूंढते रहे तो जरूरत तो सबकी है। दुनिया में जो इमाम है वो जिब्राइल नहीं है, वो अमीन नहीं है, वो मिकाइल नहीं है, वो फरिश्ते नहीं है, उनके भी बाल बच्चे बीवी हैं, सब उनकी भी जरूरियात है। जैसे आपका दिल चाहता है
अच्छे से रहना उनका भी दिल चाहता है कि अच्छा से रहे। आपके बदन पर अच्छा कपड़ा हो तो उनका भी दिल चाहता है अच्छा कपड़ा हो। सुन लो, उतना ही नहीं महल्ले टोले में जितने लोग उनके पीछे नमाज पढ़ते हैं, सबसे अच्छा कपड़ा इमाम के बदन पर होना चाहिए, सबसे अच्छी गाड़ी इमाम के पास होनी चाहिए, सबसे अच्छी सवारी इमाम के पास होनी चाहिए, सबसे अच्छा मकान इमाम के पास होना चाहिए। इसलिए कि आप सबके लिए वो रहबर हैं, वो सबके मुक्तदा हैं, वो नाइबीन अंबिया हैं, इमामुल अंबिया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम के वारिस। कल इनके सिफारिश से और शफा से जन्नत में भी दाखिल हो जाएगा। तो इंशाल्लाह ऐसा ज़हन बनाते हैं। अरे बोलिए ना भाई, बनाइए वरना गिरफ्त में आ जाइएगा। और हंसने से काम नहीं चलेगा, जो हंसा वो फंसा। मिजाज बनाइए। बंबई में, दिल्ली में, बड़े बड़े शहरों में मिजाज है। इमाम साहब से हफ्ते में मुसाफा करते हैं तो किसी के हाथ में 500, किसी के हाथ में 2500 हुआ, किसी के हाथ में 200। इस तरीके से मुसाफा करके मालूम हुआ कि महीने में 25-30-40-50 हजार रुपए इमाम को मुसाफा में देते हैं। देने वाला सिर्फ जानता है और इमाम साहब आंख बंद करके रख लिए, उनको भी पता नहीं चला कि इनका या हाजी सुल्तान साहब 5000 महीने हफ्ते में दे दिए या 500 रुपये दिए। बस समझ में आ रही। मैं 94 में गया था जमात में, न्यू बॉम्बे के जामे मस्जिद में खिताब किया जुमा में। काकों के लड़के वहाँ थे अल्हम्दुलिल्लाह। वो लोग दारी तो मेरे इमाम सब मालूम हो रहे, तो जाहिर सी बात है मैं जहानाबाद के खतीब इमाम था। नमाज के बाद मिल गए, सलाम कलाम मुसाफा हुआ। वहाँ की कमेटी ने हमें मुंतखब कर लिया कि आपको यहीं रहना है। नहीं, कितना यहाँ 1500 मिल रहा था, 4000 से भारी हो रही थी। मुआज़िन का नाम इज़ामुद्दीन था, दरभंगा के रहने वाला। उसने कहा कि हुजूर रह जाइए, या तो हजारों आते हैं तब इंतखाब किसी एक का होता है, और आप 4000 नहीं देखे। इस 4000 के अंदर कम से कम 25-30 हजार छुपा हुआ है। ये 4000 को तो आपको हाथ भी लगाना नहीं पड़ेगा, कम से कम महीने में 30-40 हजार रुपये आपके पास जाएंगे, फैमिली डेरा भी मिल जाएगा, सब हो जाएगा। तो मैंने कहा वो कैसे? उन्होंने कहा वो ऐसे के जुमा के दिन, हर जुमे को तकरीबन वैसे रोजाना लोग मुसाफा करते हैं ईशा के बाद, तो कोई 500, कोई 100, कोई 200, कोई 300 इस तरीके से देते हैं। जब हम मुअज्जिन साहब को लेकर देते हैं रोजाना, जो 25-30 हजार रुपए हो जाते हैं, आपके इमामे रहेंगे और इमाम साहब मिलता है। तो बम्बई तरक्की नहीं करेगा, वहाँ के लोग खुशहाल नहीं रहेंगे, वहाँ के लोग हवाई जहाज पर नहीं चलेंगे, वहाँ के लोग फोर व्हीलर पर ना चलेंगे, तो आप जैसे मनहूस और आप जैसे बखील चलेंगे। अरे बोलिए ना, तो आप भी नियत कर लीजिए और एक बात ध्यान के अंदर रख लीजिए, जो चापा कल चलता रहता है सुखता उतना है सुखता है भाई हाजी सुल्तान साहब, और जो चापाकल चलाना बंद कर दे, मालूम हुआ उसमें जंग लग गया और पानी भी खुश्क हो गया, सोच भी बंद हो गई, तो जो हाथ देते रहता है, जिस तजौरी से माल सर निकल करके अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के औलिया के ऊपर खर्च होता रहता है, वो तिजौरी खाली नहीं होती है, वो पॉकेट खाली नहीं होती है, वो हाथ भिखारी नहीं होता है। आप दिखा दीजिए दुनिया के अंदर कोई ऐसी मिसाल ला करके दिखा दो कि जो खूब बांटता हो, बांटने की वजह करके कंगाल हो गया हो, खुदा के समाप्त नहीं दिखा सकते। अरे बोलिए ना, दिखाइएगा। आप तो हज कर लिया हाजी सुल्तान साहब, अल्लाह के रसूल ने फरमाया हज करो मालदार बन जाओगे। किसी हाजी को आपने देखा है भीख मांगते हुए? अरे बोलिए ना, अपने लिए कोई हाजी भीख मांगता हो? यहाँ पर इतना मजमा है माशाल्लाह। अरे किसी हाजी के बारे में बता दीजिए ना कि अपने बारे में वो भीख मांगता हो। हज करो मालदार हो जाओगे, अल्लाह के रसूल सल्लम का फरमान है, उसके बाद भी हाजी भी बखील। आज हाजी सुल्तान साहब आज नियत कर लीजिए कि अपने इमाम साहब महीना में 2-4-5 हजार हस्ब सलाहियत देंगे। अरे बोलिए तो इंशाल्लाह। हाँ, मैं ये नहीं कहूंगा इतना दीजिए, लेकिन नियत कर लीजिए। आप सभी लोग इरादा कर लीजिए कि इंशाल्लाह अपने इमाम साहब को ज्यादा से ज्यादा ताउन करेंगे। महीने में जो बढ़ा हुआ है बंधा हुआ है वो तो देवे करेंगे। दूसरी बात ये, लोग इमाम साहब सऊदी जा रहे हैं, दुआ कर दीजिएगा।
दुआ करेंगे, भाड़ दुआ करेंगे, काहे को करेंगे? कमाइएगा तो उनको मिल जाएगा। अरे काहे को करेंगे? आप उनके लिए क्या किया है? दुआ की नहीं जाती है, दुआ ली जाती है। आप जा रहे हैं, निकाले सीधे इमाम साहब को दे दिया कि दुआ की दरखास्त है। आप उधर जाएंगे, इमाम साहब देखिए माशाल्लाह हाजी सुल्तान साहब ने 1000 दिया, हे अल्लाह इनको खैर आफियत के साथ मंजिल तक पहुंचा दीजिए, अल्लाह इनको कामयाब कर दीजिए, इनकी दुनिया भी और आखिरत भी बना दीजिए। अब इमाम साहब की दुआ कबूल होगी कि नहीं? दिल से जो दुआ निकलती है असर रखती है, पर नहीं कुव्वत परवाज मगर रखती है। तो दिल से दुआ। अब आए कमा धमा करके सऊदी से चले आ रहे हैं, बम्बई से चले आ रहे हैं, आए घर में सामान रखे, मस्जिद में गए, दो रकअत नमाज पढ़ा, इमाम साहब से सलाम मुसाफा किया, गए एक इत्र की शीशी दे दिया। जाड़ा का सीजन था, बेहतरीन जो है गर्म कपड़ा जो है लेकर के आ गए, उसके साथ 1000-2000 रुपया सिलाई भी दे दिया, बच्चों के लिए कुछ भी दे दिया कि आपकी भी ख्वाहिश है, मेरी तरफ से हदिया है। आजीम के सारी करके एहसान जता करके नहीं, हम इसलिए दे रहे ताकि इमाम साहब मेरे मौके पर काम आ जाए, नहीं नहीं वाला एहसान करके सलाम मत जताना वरना सारी नेकियां तुम्हारी बेकार हो जाएंगी। तो ये सब भलाई का रास्ता है या नहीं? अरे बोलिए ना। अच्छा एक बात सुन लीजिए, एक फाहिशा औरत प्यासे कुत्ते को जब पानी पिला दी, थोड़ा रहम कर दिया, थोड़ा सा रहम कर दिया, लकवदक मैदान में प्यासा कुत्ता प्यासे तड़प रहा है, वो नापाक कुत्ता है, फाहिशा औरत बदकार औरत ने रहम कर दिया कि अल्लाह की है तो मखलूक, अपना दुपट्टा से पानी निकाल करके पिला दिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैंने उसे जन्नत में देखा। आपका क्या ख्याल है? जो हुजूर के घर के लोग हैं, हुजूर के असल वारिस हैं, हुफाज उलमा इकराम, अगर इनके ऊपर आप हदिया तहफ का बुछार करेंगे तो अल्लाह ताला आपको जहन्नम में डालेंगे। अरे बोलिए ना, ये तो समझने की बात है। कुत्तों को रहम करने से पानी पिलाने देने से अल्लाह जन्नत में दाखिल कर रहा है। तो उलमाए किराम को पर, हुफाज़े किराम को पर, अइम्मे दीन को पर अगर आप ताउन करेंगे, हदिया तहफा नजराना देंगे, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला आपकी मगफरत नहीं फरमाएंगे? अल्लाह आपको जन्नत में दाखिल नहीं फरमाएंगे? बिल्कुल दाखिल फरमाएंगे। इसलिए आज इस मजलिस के अंदर हम इरादा कर ले और यहीं से जा करके सुबह जब पहुंचे अपने अपने महल्ले में जा करके पूरे फौरन, बहुत से बकरात किस्म के लोग कमेटी में होते हैं और वो खन्नास हो जाते हैं, शर्रिल वसवासिल खन्नास, वो बूढ़े सूढ़े होते हैं और सबसे ज्यादा बकरात होते हैं, सबसे ज्यादा उसकी ख्वाहिश होती है कि मेरा बेटा तो लाख रुपया कमाए, लेकिन इमाम साहब की तनख्वाह 5000 से बढ़े नहीं। नौजवान जब आता है तो उसका मिजाज बना रहता है, क्योंकि दिल्ली देख रहा है, बम्बई देख रहा है, इमाम हरम से मुलाकात करके आ रहा है, बड़े बड़े अइम्मा दीन से मुलाकात करके आ रहे हैं, तो उसका जहन खुला हुआ है, वो ये चाहता है कि हमारा इमाम भी तो इमाम है देहाती के नाम इमाम, लेकिन है तो इमाम, इनका भी अच्छा हाल चाल रहना चाहिए। ऐसे लोगों को बढ़ने नहीं देते। लेकिन नौजवानों, ये तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी है कि आप जाकर के महल्ले टोले में देखें कि हमारे इमाम साहब की तनख्वाह क्या है, तो मालूम है कि 5000-6000। चलिए ठीक है, मिलजुल करके बढ़ाने की कोशिश कीजिए, लेकिन अगर वो ऐसे नहीं बढ़ा सकते हैं तो हदिया का निजाम बना दीजिए। अरे वो कौम कैसे कामयाब होगी और उस कौम के ऊपर अल्लाह कैसे रहम करम का मामला फरमाएगा और उस कौम को अल्लाह तबारक व तआला कैसे तख्त और ताज के ऊपर बैठाएगा और ओहदा और कुर्सी देगा, जो कौम शादी ब्याह में लाखों लाख खर्च करे और इमाम को तरसा दे खाने के लिए और इमाम को तरसा दे कपड़ा के लिए, इमाम के बाल बच्चों को तरसा दे ऐशा आराम के लिए, वो कौम कैसे तरक्की कर सकती है जो कौम दुनिया के ऊपर लाखों लाख खर्च करे और कुरान जिसकी सदाकत पे कुरान कुर्बान, वो कुरान जिसको देखना सवाब, वो कुरान जिसका पढ़ना सवाब, वो कुरान जिसका छूना सवाब, वो कुरान
कुरान जो पढ़ ले हाफिज कुरान बन जाए, कौम का मुक्तदा और रहबर बन जाए। मेरे भाइयों, उस कुरान को हासिल करने पर बाल बच्चों के लिए, बाल बच्चों के हक में 200-500 रुपए खर्च करने को रवादार नहीं, और ख्वाब देख रहे कि हम तरक्की कर ले। सुन लो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इन्नल्लाह यरफा बिहादल किताब अक्वामा व यदउ बिही आखरीन। अल्लाह तबारक व तआला इस कुरान के बदौलत ही इज्जत देता है, और इस कुरान ही की हिला कदरी की वजह से जिल्लत देता है। वो तो इज्जु मन तशा व तो जिल्लु मन तशा बियदिकल खैर। कुरान की अगर इज्जत करेंगे, कुरान जिसे हासिल कर लो उसकी इज्जत करेंगे, तो अल्लाह ताला आपको इज्जत देगा। कुरान की अगर नाकदरी करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला जलालत के अमीते घार में फेंक देंगे। इसलिए आज हम और आप मिलजुल करके अज़्म और इरादा करें कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम कुरान की खिदमत करेंगे। करेंगे ना भाई? अभी सुना ना, कुरान शरीफ पढ़ते थे इमाम आसिम रहमतुल्लाह अलैह, तो मुंह से खुशबू आती थी। और हकीकत है, कुरान से जिसको उल्फत मिल जाए, कुरान से जिसका इश्क हो जाए, उसका बेड़ा पार। आप चैन से सो जाइएगा रात में, कुरान से ताल्लुक हो जाएगा। तो ये भी नहीं देखते हैं कि ये उलमा, ये अइमा सारे काम करने के बाद 2 बजे भोर में उठ करके अल्लाह के सामने रो रहे हैं, गिलगिला रहे हैं। मदारिस के छोटे छोटे तलबे, आप सब आराम ऐश सो रहे हैं, ये 4 बजे उठ करके कुरान की तिलावत कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उस रहमान के नाम से जो रहमान, उस अल्लाह के नाम से जो रहमान है रहीम है, जिसका रहम और करम इस गांव के ऊपर और पूरे आलम के ऊपर। आप सोए हुए हैं, आपके लिए रहम और करम की दुआ कर रहे हैं, ठंडे पानी से वजू कर रहे हैं, अल्लाह के सामने झुक रहे हैं, गिलगिला रहे हैं, और आप इनका कुछ ख्याल नहीं कर रहे। जो सबसे बड़ा मुशफिक उसका कोई ख्याल नहीं, और जो सबसे बड़ा जालिम उसका पूरा ख्याल किया जा रहा है। तो अपने जहन को बदलो, ना समझोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों। सोचो और समझो, इन्नल्लाह ला युगयिरु मा बिकौमिन हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह जल्ला शानु इस कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलते जब तक के कौम खुद अपनी हालत को बदलने के लिए रवादार न हो जाए। तो हम आप आज अज़्म करें कि इंशाअल्लाह बेसिक तालीम हर एक के लिए फर्ज है। मैं जहानाबाद में था, जोहर के वक्त से पहले एक नौजवान आया और कहने लगा, हुजूर, और मेरे सामने इस्तिंजा किया, कहा को हुजूर चलिए, अब्बा का जनाजा है, बिचली महल्ला का जनाजा था, नमाज पढ़ा दी, चलो भाई वजू करने लगे। और मेरे सामने इस्तिंजा किया और जाने लगा, हमके वजू कर लिए, हाथ अब्बा का गुसल दिए ना, और गुसल दे करके वजू सब वहीं से करके आए, और यहाँ जो मूते और पेशाब की वो कहाँ गया? तो पेशाब करे से कहा हुआ, हमके कहा हुआ, खब्बीस कहीं के नालायक झाड़े उसको खाली मारना बाकी रह गया था। कहा कि हुजूर, हम तो ऐसे ही चल रहे थे, हम कहे चलो ऐसे ही। फिर उसको वजू कराया, बाप का जनाजा लेके आया था, बगैर वजू के खड़ा हो जाता। और आज भी देखते हैं, तारी हैदर साहब ऐलान कर दीजिएगा, साहब है तो फलाने का इंतकाल हो गया है, जोहर के नमाज के बाद जनाजा की नमाज होगी। रहमान रिश्तेदार सब आए हुए हैं, वो काहे को आए हैं? फॉर्मेलिटी निभाने के लिए, रस्म पूरा करने के लिए। वो आपके हमदर्द नहीं है, वा खुदा अगर जनाजे के हमदर्द होते तो वो जनाजा में शरीक होते ना, नमाज पढ़ते ना। नमाज असर की नमाज हो रही है, चलिए भाई बाहर लोग बहुत से खड़े हैं, मोहल्ला में एक ही मस्जिद है और पूरे इलाके से लोग आए हुए हैं, 150 आदमी खड़ा है, और सब ईमान वाले हैं, और जो ताल्लुकात अल्लाह गैर ईमान वाले हैं तो वो भी हैं, तो खैर उनको तो इस्लाम को मुकल्लफ है ही नहीं, लेकिन 50-100 अपने आदमी हैं, नमाज पढ़ के निकले, ये लोग नहीं पढ़े। आप लोग नमाज, हम तो जनाजा में आए हैं। अरे जब तुम असर की नमाज नहीं पढ़ सके, तुम्हें नमाज नहीं पढ़ने आता है, तो तुम जनाजा की नमाज अदा करने थोड़ी आए? अरे जिंदा में तुम धोखा दे भी किया, मुर्दे में भी मुर्दे को तुमने धोखा दे दिया, खड़ा हो गया अल्लाह अकबर और कुछ नहीं पढ़ा, तो धोखा देने ना हुआ। और जब आप धोखा दिए, तो आप जब मरेंगे तो आपके भी लोग वैसे ही लोग मिलेंगे धोखा देंगे, तो उस वक्त कहेंगे कारी साहब कुरान खानी है, थोड़ा दवा दवा।
इसलिए मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों ये बेसिक दीन फर्ज आइन है। अच्छा जो चीज की जितनी अहमियत है जो सबसे ज्यादा जरूरी है एक बार ध्यान के अंदर रख लीजिए, जो सबसे ज्यादा जरूरी है इंसान की जिंदगी के लिए अल्लाह ने उसको उतना आम किया है। आम किया या नहीं? अरे भाई पानी हवा सबसे ज्यादा जरूरत है या नहीं? हवा के ऊपर कोई बंदिश है? काकू में क्या बंदिश है? कहा भाई? अरे बोलिए ना, हाजी साहब, पानी के ऊपर कोई बंदिश है? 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 हवा, पानी, आग, धूप, ये इंसान की जिंदगी के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज है या नहीं? अरे है या नहीं? इसी तरीके से रूहानियत के लिए, ईमान के लिए, इस्लाम के लिए, दीन इस्लाम की बका के लिए, इहया के लिए, इशात दीन के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की मारफत के लिए, आका मौला मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए ये बेसिक तालीम फर्ज आइन है। पूरा मालूम में मैं पढ़ रहा था, सऊदी अरब से कमा करके आया, बाप का जनाजा जो है बिल्कुल जो है जनाजा की नमाज तैयार है, जनाजा रखा हुआ है, हाँ इंतजार हो रहा था कि आ रहे आ रहे आवे दीजिए, बच्चा आ गया, जवान था, सऊदी गया था कमाए, सऊदी गया था कमाने, आया तो वजू का टाइम नहीं मिल रहा है, तो कहा भाई तयम्मुम कर लो, तो तयम्मुम कैसे कर रहा है? वो घोल कहने लगा, वहां पे मैं मौजूद हूँ, घोलटाने लगा कि तयम्मुम है, मर रहा है ऐसे भी और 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 ऐसे भी मसा भी सब। तो मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों ये उलमा, ये उलमा आपके कितने मुशफिक हैं कि जाकर समझा रहे हैं, कि बाल बच्चों को समझा रहे हैं, किसी तरीके से अपने बच्चों को पढ़ा लीजिए, सुन लीजिए, आप हाफिज मत बनाइए, आलिम मत बनाइए, मुबारक हो आपको, लेकिन जो फर्ज आयन है पाकी नपाकी हलाल हराम उतना तो सिखाइएगा ना, वरना हाजी बन जाइएगा और बहन का हक मार करके आइएगा, बहन का हक मारते रहिएगा और पहले सब में खड़ा हो करके उमरा पर उमरा कर करके और हज पर हज करके दुआ कीजिएगा कि दुआ भी कबूल नहीं होगी, क्योंकि बहन का हक मार रही हूँ, आपको मालूम ही नहीं है, को तो माफ कर दी, माफ कर दी, आप थोड़ा माफ कर दीजिए ना, तब जाने कि बहन तुम ही ले लो, हमको क्या जरूरत है, हम कमा लेंगे, मर्दाना है, तुम औरत हो तुम ही ले लो, कोई ऐसा करेगा? काहे नहीं। माफी का तहक्कुक उस वक्त होता है जब आप प्रॉपर्टी लिख करके उसके नाम से दे दें, बहन का ये तुम्हारा हिस्सा हुआ, भाई का हिस्सा हुआ, अब वो कहे भैया ये आपको मैं दे दे रही हूँ, तब माफी का तहक्कुक होगा। बात समझ में आ रही है? तो ये कहाँ सिखाया जाएगा? स्कूल कॉलेज में, कौन ऐसे स्कूल कॉलेज है जहाँ अब्दस करने का तरीका सिखाया जाता है, यहाँ पेशाब करने का तरीका सिखाया जाता है? कहीं नहीं है। अगर है तो ये मकतब है तो ये मदरसा है, इसकी अहमियत सबसे ज्यादा है। अगर ये जिंदा रहा तो हमारे बाल बच्चे ईमान के साथ जिंदा रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला जिस खेत के ऊपर बारिश नहीं बरसाते हैं तो वहाँ की फसलें खराब हो जाती हैं। इसी तरीके से जिस गांव में कहा के दीनी तालीम का इंतजाम नहीं होता है, मकतब और बेसिक तालीम और मदारिस का इंतजाम नहीं होता है, तो वहाँ के ईमानी नस्लें खराब हो जाती है। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाया तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, दीन का तालीम का इल्म में दीन का हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है। अब उसमें कोई बूढ़ा कह के, हम तो बूढ़ा हैं जी नहीं, बूढ़ा हो या बच्चा हो, जवान हो, शहरी हो, देहाती हो, बच्ची हो, बच्चा हो, बूढ़ी हो, सूढ़ी हो, सबके लिए इल्म दीन हासिल करना फर्ज है। अल्लाह तबारक व तआला इस चमन को आबाद रखे, कारी हैदर साहब की मेहनत को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए, बहुत मेहनती है माशाल्लाह, असाज़ा भी, इंतजामिया भी, और यहाँ के गाँव के लोग भी माशाल्लाह बहुत ही मुखय्यर हजरात हैं, ये हजरात चाहते हैं
हैं कि हमारे हमारी साहब, हमारे मोहतमिम साहब, नाजिम साहब ज्यादा से ज्यादा मेहनत करें। अगर किसी तरह से कोई कोई बात करते भी हैं तो आपकी तरक्की के लिए करते हैं। आप कभी नाराज ना हो, मजा उसी में है जब जिस बाग के अंदर गुलाब गुलाब भी हो, गेंद का फूल भी हो। लेकिन आपको पता है गुलाब को हासिल करने के लिए हाथ को काटा चुभना पड़ता है, तो काटा भी होता है लेकिन वो कांटे के अंदर भी खुशबू होती है। तो आप ऐसे खुशबू हैं कि आपकी खुशबू अच्छे को ऊपर भी और बुरे को ऊपर भी, भलों के ऊपर भी, छोटों के ऊपर भी, आपसे आपके मुश्किल भी और आपसे दुश्मनी करने वाले भी, सबको आप खुशबू से मुअत्तर होना है और मदारिस से लोग मुअत्तर हो रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को कहने से और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक व रहमत फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दो जहां की कामयाबी गर तुझे दरकार है, उसका दामन थाम ले जिसका मोहम्मद नाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह, बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान फरमा रहे थे।